मिस्टर किशोर, आपका कॉल आ रहा है, प्लीज पिक अप द कॉल। हेलो मिस्टर किशोर, कहाँ पे हो आप? आपसे किन्हीं को बहुत ही अर्जेंट बात करना है, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर किशोर, आपको कोई दिल से याद कर रहे हैं मिस्टर किशोर जी, प्लीज पिक अप द कॉल। हेलो मिस्टर किशोर, आपको कोई बहुत ही देर से कॉल कर रहे हैं, कृपया करके आप अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर किशोर, आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है, प्लीज कॉल उठा लीजिए आप।